खबर बदायूं से है, जहां पढ़ाई के दौरान खांसी आने पर शिक्षा मित्र ने छात्र को पीटा। शिक्षा मित्र की पिटाई से छात्र हुआ बेहोश। छात्र के परिजनों ने पुलिस को शिकायती पत्र देकर कार्रवाई की मांग करी। पूरा मामला सहसवान कोतवाली क्षेत्र के सुजावली गांव का है। बदायूं से क्राइम स्टेट हेड संवाददाता नाजर खां की खास रिपोर्ट।